फरवरी महीने की शुरुआत में लोगों को गर्मी का एहसास हुआ, लेकिन बीच बीच में बारिश के दौरान मौसम बदला। हालांकि मार्च की शुरुआत से ही मौसम फिर से ठंडा हो गया, जहां अभी आगे और भी मौसम खराब होने की संभावना जताई गई है, जिससे मौसम और अधिक ठंडा हो जाएगा। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में 11 और 12 मार्च को अलग अलग स्थानों पर बिजली, ओलावृष्टि और 30 से 40 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान की चेतावनी जारी की गई है। लखनऊ के गौतम बुद्ध नगर प्रकरण में आरोपित आईपीएस अधिकारी डॉक्टर अजय पाल शर्मा के खिलाफ कानून का शिकंजा कस रहा है। रविवार को राजधानी लखनऊ की हजरतगंज कोतवाली में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। यह एफआईआर खुद को अजय पाल शर्मा की पत्नी बताने वाली दीप्ति शर्मा ने दर्ज कराई है। इस मामले की जांच एसआईटी को सौंपी गई है।